ये प्योर सोजत क्वालिटी नंबर 1 नंबर क्वालिटी है। 40 बच्चे हैं। किसी भाई को चाहिए ये बच्चे तो फॉर सेल है। सिंधी नगर कापरड़ा, जिला जोधपुर, राजस्थान के अंदर है। बरकत भाई नाम है मेरा। ठीक है भाई, किसी भाई को बच्चे चाहिए तो 1 नंबर क्वालिटी है, खूबसूरत बच्चे हैं, अच्छे क्वालिटी। सोजत प्योर सोजत